अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है आप सबके। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ट्रीटमेंट ऑफ कफ़। इसमें ट्रीटमेंट ऑफ कफ़ में हम कफ़ की जो है ना ट्रीटमेंट किस तरह से करेंगे। अवॉइड करेंगे इरिटेंट्स एंड कोल्ड वेदर को। कोल्ड वेदर ना ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन कराता है, इसलिए ना हम कोल्ड वेदर को अवॉइड करेंगे। और पेशेंट को जो है ना कहेंगे कि आप स्टीम इनहेल करो, भाप दो। थोड़े से नीम गर्म पानी में थोड़ा सा नमक, एक चुटकी नमक डालकर ना उससे भाप लो। और जो है ना इफ़ द कफ़ इज़ प्रोडक्टिव, अगर कफ़ प्रोडक्टिव है तो हम उस पेशेंट को कहेंगे कि आप ना कफ़ को क्लियर आउट करो, बाय हिमसेल्फ। आस्क द पेशेंट टू कफ इट आउट एंड क्लियर चेस्ट हिमसेल्फ। ट्रीट करेंगे काज ऑफ कफ को। जो काज पेशेंट को पूछेंगे ना पेशेंट से कि आपको क्या लगता है किस वजह से आपको कफ हुई है, तो हम उस चीज़ को अवॉइड करेंगे, उस चीज़ को जो है ना ट्रीट करेंगे और डिसकंटिन्यू करेंगे ड्रग्स जो कि काज कर रही होंगी कफ को। पेशेंट से हम हिस्ट्री लेंगे कि आपको आप कोई ड्रग तो नहीं इस्तेमाल कर रहे, उससे आपको कोई एलर्जी हो रही हो तो उसको ड्रग को ना हम डिसकंटिन्यू कर देंगे। और हम टर्बिटालिन 5 मिलीग्राम लेंगे सुबह, दोपहर और शाम को फॉर 5 डेज़। टर्बिटालिन जो है ना ये बीटा 2 एगोनिस्ट है, बीटा 2 रिसेप्टर्स होते हैं ना उसके एगोनिस्ट है। और ये देते हैं ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन में, अस्थमा में इस टर्बिटालिन देंगे। जो कफ़ होती है ना तो उसके हम 5 मिलीग्राम देंगे कफ़ में ना टर्बिटालिन 5 मिलीग्राम सुबह, दोपहर और शाम को फॉर 5 डेज़। और कफ़ सिरप देंगे जैसे कि बेनाड्राइल है, हेड्रालिन है। और हेड्रालिन बहुत अच्छा सिरप है। और इसके अलावा ना सिमवे प्लस सिरप आ रहा है, कफ़ सिरप, वो भी बहुत अच्छा है। वो मैंने अपने भांजे को दिया था, उसको कफ़ थे तो माशाल्लाह वो उससे ठीक हो गया है। उम्मीद है कि आपको मेरा लेक्चर समझ आया होगा, अच्छा लगेगा। कमेंट करें, कमेंट में बताएं आपको मेरा लेक्चर कैसा लगा है। लाइक करें मेरी वीडियोस को और शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।